तो भाई मैंने देखा है यह फैन ऑन नहीं हो रहा था, इसकी सिर्फ लाइट चल रही थी और स्पीड रेगुलेटर से फैन ऑन नहीं हो रहा था। तो चलिए इसको ओपन करते हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम हो रही है। अभी ये फैन के हमने चारों पेज ओपन कर लिए हैं। अब देखिएगा सामने आपको दिख रहा होगा कि जो स्पीड रेगुलेटर है वहां से एक वायर टूट चुका है, ब्रोकन हो चुका है, लेकिन यह स्पीड रेगुलेटर भी बर्न हो चुका है, पीसीबी जल चुकी है। तो हम क्या करेंगे, जो बाहर स्विच लगा हुआ है उसी से हम फैन को डायरेक्ट चलाएंगे। लेकिन इससे प्रॉब्लम ये होगी, अब हम अपनी फैन की स्पीड को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। देखिए मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ, अभी स्विच से सोल्डरिंग कर दी मैंने, इसको ऑन करके देखूंगा, देखिएगा चल चुका है। अभी हमारी बैटरी थोड़ी चार्ज नहीं है इसलिए कम चल रहा है। देखिए मैंने चार्जिंग पे लगाया है, देखिए कितनी अच्छी स्पीड आ रही है हमारे फैन की।